ये है मूवीस्टार का CQ मॉडल है। इसका दाम है 4,999 रुपये। सेल्फी स्टार नीचे लिखा हुआ है। गोल्ड कलर का है ये। इसका एक और कलर आता है ब्लैक, इसमें लिखा हुआ है मूवीस्टार। दिया हुआ है 5 इंच का 2.5D का ग्लास है और स्नैपड्रैगन का 425 CPU है इसका। चलिए इसको खोलते हैं आप बॉक्स को। ऐसे पहले से खुला हुआ है, ये एक बार खोल चुके हैं हम इसको। ये बॉक्स खुल गया। सबसे पहले यूजर मैनुअल वगैरह दिखाता है। ये 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, LED फ्लैश है, मूवीस्टार का ब्रांडिंग है और नीचे में स्पीकर है। आप मॉडल लिखा हुआ है CQ, दिया हुआ है आपका USB माइक्रो USB पोर्ट, USB से माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट है। और इस कॉर्नर पे है आपका, इस साइड में लेफ्ट साइड में ये माइक है आपका दोनों साइड, और इस साइड में आपका वॉल्यूम बटन और पावर बटन। ऊपर की तरफ है 3.5 mm जैक, ऑडियो जैक है। इसमें आप अपने ईयरफोन लगा सकते हैं, लेकिन इसमें ईयरफोन मिलता नहीं, अलग से लेना होगा। और इस साइड है आप, और सामने है आपका 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है और कॉलिंग स्पीकर है। और प्रॉक्सिमिटी की तरफ है ये होम बटन है, बैक बटन है और मल्टी विंडोज बटन है। इसको खोलते हैं हम। अब ये ऑन है, ये कैमरा खोलते हैं तो पिक्चर लिख के दिखाते हैं आप पिक्चर क्वालिटी कैसा है। 13 मेगापिक्सल वैसे दिया हुआ है कि 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, लिखा हुआ है 13 मेगापिक्सल। ये फ़ोटो लिए और ये फ़ोटो हम आपको जूम करके दिखाते हैं। ये है बढ़िया है। अच्छा, आपने 13 मेगापिक्सल में लगा क्या चाहिए। सेटिंग खोलते हैं, यहाँ पे सेटिंग में अबाउट फोन खोलते हैं। ये मॉडल CQ है, एंड्रॉइड वर्जन है, 7.1.2 नौगट है। आपका फोन गोल्ड कलर का है, ऊपर वाइट है और पीछे गोल्ड, बट ये मेटल बॉडी नहीं है, प्लास्टिक बॉडी है। ये है आपका यूजर मैनुअल, अलग किए हैं। ये है टाटा केबल, USB से माइक्रो USB। ये सिम इलेक्ट्रिक टूल और चार्जर है इसका, चार्जिंग अडाप्टर। नॉर्मल चार्जर है 1.5 एम्पियर का। इसको दिखाते हैं, इसका ब्रांडिंग है ये 5.5 एम्पियर। अच्छा, और 3020 mAh का इसका बैटरी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारा वीडियो आपको सबसे पहले आप देख सकें, आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। आप थैंक्स फॉर वॉचिंग।